वहाँ पे इनको आपने कभी न कभी 160 करते हुए देखा जरूर होगा। 160 वायरल होने के बाद कैसे इनकी जिंदगी बदल गई है देखिए जरा। इस बंदे ने सिर्फ एक वीडियो से वायरल होकर अपना पूरा का पूरा लाइफ स्टाइल चेंज कर डाला। यहाँ हम लोग वीडियो के लिए स्क्रिप्ट लिखते हैं, वीडियो को एडिट करते हैं, तभी कुछ उखाड़ नहीं पा रहे। ये दुख का खत्म नहीं होती। वहीं दूसरी तरफ ये लोग हैं जो सिर्फ 160, 500 पे बोल के सब कुछ हासिल कर लेते हैं।